एक बार की बात है, जंगल में एक छोटी गिलहरी रहती थी। उसे हर जगह कूदना फांदना बहुत पसंद था। एक दिन उसने देखा कि एक नन्हा पंछी अपने घोंसले से गिर गया है। गिलहरी ने तुरंत पंछी को अपनी पीठ पर बैठाया और उसे उड़ना सिखाने लगी। धीरे धीरे पंछी ने पंख फैलाए और आसमान में उड़ गया। दोनों बहुत खुश हुए और अच्छे दोस्त बन गए।